हाय गाइस, वेलकम टू नेगेटिव टेक्निकल। चलिए हम लोग आज का अमेज़न क्विज का आंसर देख लेते हैं। पहला का आंसर होगा इंडिया पोस्ट, दूसरा का ऑप्शन होगा फोर्थ वाला, तीसरा का आंसर होगा थर्ड वाला, चौथा का आंसर होगा थर्ड वाला, लास्ट का आंसर होगा सेकंड वाला। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करिए। थैंक यू।